अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं जूनियर इन किचन और आज मैं बना रही हूँ कैपुचिनो कॉफ़ी। हमें चाहिए 1 टेबलस्पून प्लस 2 टीस्पून वाटर, 1 टेबलस्पून प्लस 2 टीस्पून पाउडर शुगर, 1 टेबलस्पून इंस्टेंट कॉफ़ी एंड 1 कप मिल्क। सबसे पहले हम कॉफ़ी में शुगर डालेंगे और इसे हम मिक्स करेंगे। अब हम इसमें वाटर डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। अब हमें एक खाली बॉटल चाहिए। अब हम इस मिक्सचर को इस बॉटल में डाल देंगे। अब हम इस बॉटल का कैप बंद कर देंगे और अब हमें इस बॉटल को शेक करना है। उस वक्त तक हमने इसको शेक करना है जब तक इसका टेक्सचर क्रीमी नहीं हो जाता और इसका कलर भी लाइट हो जाएगा। अब हम एक मग लेंगे और हम इस क्रीमी कॉफ़ी के 3 टेबलस्पून डालेंगे इसमें। अब हम इसमें मिल्क डालेंगे। आप मिल्क को चूल्हे पे या फिर माइक्रोवेव में गर्म कर लें। अब जो कॉफ़ी बच गई थी उसको हम इसके ऊपर डाल देंगे।